लगता है मारुति के इंजीनियरों ने भांग खा के गाड़ी डिज़ाइन करी थी। ये मारुति सुजुकी स्विफ्ट डिज़ायर है और ये इसके चाबी स्विच है। अभी चाबी स्विच के बोल्ट देखो आप, ये गोल चाबी स्विच के बोल्ट बना है। अब इनमें ना तो कोई पाना लगता है ना कोई गुटका लगता है, इनमें अब छीनी हथौड़ी से ठोक ठोक के गाड़ी खोलना पड़ती है। 1.5 घंटा हो गया है, एक बोल्ट ढीला हुआ है बस। 1.5 घंटे से मैं ठोक रहा हूँ। ये देखो आप, अब ये क्या भांग खाली थी कि इनको नॉलेज नहीं था, समस्या क्या आ रही थी, ये तो कंपनी वालों से ही पूछना पड़ेगा।